जाओ उठाओ। कौन बोरिया लेके? बोरिया पूछो कहाँ है, पेड़ का लाओ, वो लोग गेहूँ भरा जाए, खेलब लदा है। कहाँ जाएगा? मंडी बियाचे का भाई ये काम कर दी तब नहाई है। तो पूछो बोरिया कहाँ बड़ा मोबाइल गेम खेले कुछ बोलता है। अबे उठा पागल बना था। है जो मोबाइल यही लेना है, खरीद देता हूँ। जाना तो हम गेम खेले थे ना ज़्यादा दिन भर पता रही, लेकिन हम क्या करें बाहर गए रुपया बता दें। उठाओ उठी थे का उठे था काल बना तो बीस लगाओ बोलिया है यार पूरा गेहूं भर सब आ जाए। 3-4 बोलिया गेहूं खेले ना काम मिले। ग्यारह बजे रात को बाहरी गेम खेले, पढ़ाई लिखाई काम में के लिए गेम खेल चले, दोनों चीज समझ